हाय फ्रेंड्स, मैं आबिद अंसारी। आप देख रहे हो स्टार बॉडी वर्क्स। तो मेरे पास एक विंटो आई है, आप देख सकते हो, वॉक्सवैगन विंटो। इसका मिसिंग प्रॉब्लम है। तो मिसिंग किस वजह से हो रहा है उसके ऊपर हम डायग्नोस करेंगे। तो आप देख सकते हैं कितना मिसिंग है। इंजन वाइब्रेशन कर रहा है, ज़्यादा ही का इंजन हल रहा है। तो इसका कोई तो भी इंजेक्टर चल रहा है नहीं। इसके लिए सबसे पहले हम स्कैनर लगेंगे और स्कैनर में देखेंगे कौन सी नंबर का इंजेक्टर नहीं चल रहा है। तो वो हिसाब से हम वो इंजेक्टर खोलेंगे। तो मैंने स्कैन किया इसको और स्कैन करने के बाद ये फॉल्ट आ रहा है, सिलेंडर टू इंजेक्टर सर्किट। तो इसका 2 नंबर इंजेक्टर चल रहा नहीं। तो सबसे पहले हम उसमें करंट आ रहा है कि नहीं वो चेक करेंगे। अगर करंट आता रहेगा तो फिर इंजेक्टर का प्रॉब्लम है, तो इंजेक्टर फिर हम खोलेंगे। तो आप देख सकते हैं इसमें करंट आ रहा है। ये 2 नंबर इंजेक्टर का प्रॉब्लम बता रहा था। करंट इसमें आ रहा है और ये इंजेक्टर चल रहा है नहीं। इसका कपलर भी लगा के दिखाता हूँ आपको, कुछ भी फर्क नहीं गिर रहा है कपलर लगाने के बाद में। और मैं दूसरा अगर कपलर निकालता हूँ तो मिसिंग चालू हो जाता है। तो आप देख सकते ज़्यादा मिसिंग होने लगा दूसरा कपलर निकाला तो। इसका ये 2 नंबर इंजेक्टर शॉर्ट बता रहा है। तो ये या तो रिपेयर करना पड़ेगा या तो फिर इसको रिप्लेस करना पड़ेगा। पहले तो हम इसको रिपेयर करने की कोशिश करेंगे। ये इंजेक्टर मैंने रिपेयर को भेजा था। ये कॉन्टिनेंटल इंजेक्टर है। इसका कॉस्ट ज़्यादा जा रहा था रिपेयरिंग को, उसकी वजह से मैं इसको रिपेयर नहीं किया। इसके जगह पे सेकंड हैंड इंजेक्टर ही दूसरा ले लिया हूँ। ये देख सकते हो सेकंड हैंड इंजेक्टर है। तो ये मैं इंजेक्टर ले लिया। अभी ये इंजेक्टर बिठा करके एक बार चालू करके देखेंगे। तो आप देख सकते हो दोस्तों, गाड़ी हमारा चालू हो चुका है। इसका इंजेक्टर बिठा दिया। ये इसका जूना इंजेक्टर है, तो मैंने ये इंजेक्टर रिप्लेस कर दिया। और बिठाने के बाद मैंने फिर से इसको स्कैन कर लिया एक बार। तो स्कैनिंग में तो नो फॉल्ट आ रहा है, देख सकते हैं स्कैनर में कोई फॉल्ट नहीं है। और गाड़ी भी हमारा स्मूथ हो गया। इसका इंजेक्टर का प्रॉब्लम था, मैंने इंजेक्टर ही चेंज कर दिया। इसका प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है।